तो कुछ दिन पहले बहुत सारा चार्जर लेके आया था, जिनमें से ये एक सैमसंग का फास्ट चार्जर है। तो चलो इसे रिपेयर करते हैं। तो मैंने इसे खोल लिया है और इसकी सर्किट को अच्छे से देखने के बाद पता चला इसका टाइप ए सॉकेट और ट्रांसफार्मर से आउटपुट वाला एक वायर टूटा हुआ है। तो इसे मैं छील के एक दूसरा वायर का टुकड़ा वहाँ पे लगा दूंगा। तो ये तो हो चुका है। अब इस फ्यूज को चेक करते हैं। तो ये फ्यूज भी खराब हो चुका है, इसे मैं निकाल लूंगा और इसकी जगह पे इसे वहाँ पे अच्छे से लगा दूंगा। तो अब इसका सॉकेट को भी मैं निकाल लेता हूँ। तो इसकी जगह एक दूसरा सॉकेट को वहाँ पे डाल के अच्छे से सोल्डिंग कर दूंगा। तो बस हो चुका है। अब इसे चार्जर में डाल के फिर से पैक कर लूंगा। तो चलो अब इसे चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो अच्छे से ये चार्ज हो रहा है।